Krishna
तत्पश्चात हम लोग ब्रह्मांड घाट पे गए। व्हाट इज द स्टोरी ऑफ ब्रह्मांड घाट? राधाकांत प्रभु विल स्पीक समथिंग। In this case,
It's not ordinary to express something so fantastic, like he did also on the battlefield of Kurukshetra. To Arjuna, he explained his universal form. At that time, Arjuna was trembling in fear, and he started offering prayers to the Supreme Lord, which was his dear friend. But because of seeing such great opulence, he immediately remembered that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, and he's made some offense in calling him friend, sleeping with him, joking with him, sharing food with him. So he immediately, his love became shrunken, and he offered prayers. But in the case of Mother Yashoda and all Brajvasis, their love, because it's Madhurya Mai Prema, is completely covered with the sweetness of intense Braj Ras. Thinking that Krishna is just a small boy, he's dependent on me. So even though Mother Yashoda saw all the different Brahmandas, and she saw such opulences, still she thought, oh, what is this? I must be having a dream. It's not that my son has some great opulence, but I must be, either he's possessed by a ghost, or I'm having some dream. Her love, because it's pure Braj Ras Vatsalya Prema, even though the appearance of opulence may be there, she never sees Krishna as anything other than her darling son. So, after this incident, Mother Yashoda felt that some demon may have come, or she may be in some illusion, and she called for the cows and different ingredients from the cows and performed some ritualistic ceremony to protect her Lala, her dear son, from disturbances, as there's been so many disturbances from Bhutana, from Trinavarta, Sakatashore, etc. So she wanted to protect her dear son. So at this place in Brahmandagat, this pastime happened just on the other side of the Jamuna River, across from Mathura. This is also where Vasudev, the husband of Devaki, brought Krishna across the river on that dark, foreboding night, and took the expansion of Swayam Bhagavan Sri Krishna, Vasudev Krishna, and exchanged or merged baby Krishna into Shyam Sundar Nanda Nanda Yashoda Nanda Krishna on his birth night. So this place is filled with Krishna's childhood pastimes, and it helps us to remember the sweetness of those wonderful pastimes and how Braj Ras, the love of the Brajvasis, Mother Yashoda, Nanda Maharaj, especially the gopis and Srimati Radhika, even though there's appearance of Aishwarya in Vrindavan, is never covered by this of Aishwarya. And Madhurya is always predominating in Vrindavan. And Krishna's exhibition of his childhood pastimes, his human-like pastimes, is predominant. Why? Because if Krishna showed too much opulence, then love would become shrunken. Prema sankichita, like in Vaikuntha, there is so much opulence that it creates some sense of fear and separation from the servants of Lord Narayan in Vaikuntha. So in Vrindavan especially, Krishna's yoga maya potency in Vrindadeva is very expertly arranging all these pastimes, so that even though there may be some opulence, Krishna is always seen as a very cheap, as very, very sweet, innocent, dependent young boy who is very charming, very beautiful, and very lovable. Lord Prema. Kavi, Krishna, ग्वाल बालों के साथ में राम के साथ में ब्रह्मांड घाट में खेल रहे थे. सब लड़के ताली बजा रहे थे. दाऊ भैया भी ताली बजाने लगे. कृष्ण देखा कि सब ताली बजाते हैं और हमारी तरफ में देख करके हंस रहे हैं. तो पूछा, भाई क्यों ताली बजा करके हमारी तरफ में देख करके हंस रहे हो? देखो नंद बाबा गोरे, सरस्वती जी गोरी, और तुम काला कहां से निकला है? तुम उनका पुत्र नहीं है,
किसी को वो पुत्र पैदा हुआ और इमली के कोड़े में तुमको रखा है और नंद बाबा ने तुमको पा लिया और पाला पोसा तुम उनके पालन पोषण उनके पुत्र ने ताऊ भैया भी ताली बजाने लगे तो कृष्ण को आज मैं जो सुधा जी का पुत्र नहीं हूं और रोते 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 गए घर में और माँ यशोदा के पास में जाकर के जमीन में लौटने लगे और खूब रोने लगे। मैया ने पूछा कि क्या हुआ किसने रोते रोते ही रहे। मैया ने किसी प्रकार से गोदी में लिया गोदी में आ नहीं रहे और मैं तो तुम्हारा पुत्र नहीं हूं तो मैया मैं तो तेरा पुत्र नहीं हूं मुझको तो कहीं से मिला नंद बाबा ले आया तुम्हारी गोदी में दिया मैं तुम लोग पाल पोषण कर रहे किसने कहा तो सभी कह रहे हैं और कई भैया भी ताली बजा रहे हैं उन्होंने कि मेरी शपथ है नारायण की शपथ है तुम हमारे पुत्र और गोदी में लेकर के फिर शांत। ऐसे ही वहां पर ब्रह्मांड घाट में बहुत सी One other pastime happened there. One time, all the Sakas, especially Dowji, were looking towards Krishna, laughing very heavily and clapping their hands. And Krishna was a little thinking, what's going on? Therefore, he asked them, why are you laughing and clapping? Then Balaram, Sri Balaram said, Mother Yasoda is very fair complexioned, and Sri Nanda Baba is very fair complexioned. Where a black person like you came from? Must be that you are not the son of Nanda Yasoda. Any other person gave birth and kept you in the hole of one imli tree. Then Nanda Baba is so kind, he heard you crying, he took you, put you on the lap of Yasoda, and you became a dolphin. And all the boys were laughing, and Krishna had some doubt. Then weeping, Krishna went back to Nanda Baba, to Gokul. Then Mother Yasoda asked, my son, why are you crying? You come on my lap? But Krishna would not come on Mother Yasoda's lap, only he was rolling on the ground and weeping. Why? Again and again she asked him, why are you weeping? Finally said, it must be that really I am not your son, because Nanda Baba is fair complexion, you are fair complexion, but I am black. That means I am someone else's son, but you have adopted me. Then Mother Yasoda took Krishna on her lap and promised, I swear before Narayan, that you are my son, you are my son, you are my son, and Krishna was pacified. Muni Maharaj, Raval ki kuch baatein batlayi. Gracias.
तो इस बड़े बड़े वचनों की सभा में कुछ बोलने के लिए अयोग्य हूँ, परंतु श्री गुरुदेव का आदेश है कि रावण के संबंध में कुछ बताने के लिए, अपनी जीवा को वाणी को पवित्र करने के लिए गुरुदेव से और वचनों से जो वो मैंने सुना है कुछ बोलने का प्रयास करूँगा। तो जैसे हमने वचनों से सुनते हैं कि रावल श्रीमती हमारे संप्रदाय की परम आराध्या श्रीमती राधारानी का जन्मस्थान है। इसे बरसाना में वृषभान कुंड है, वहाँ भी किसी किसी कल्प में श्रीमती राधा जी वहाँ वृषभान कुंड में कमल के फूल पर किलकारी मारती हैं तो नंद बाबा को प्राप्त होती हैं, और किसी कल्प में भी राहु में वहाँ जमुना बह रही थी पास में, तो वहाँ नंद बाबा स्नान करने स्नान करने आते थे, तो वहाँ कमल के फूल पर एक छोटी सी किशोरी को उन्होंने खेलते हुए देखा, तो उनके घर में तो बैठा था सीता मैया हुए थे तो उनको ले आए घर में, और नारद ऋषि ने देखा, नारद ऋषि वहाँ है उनसे मिलने, तब श्रीमती राधा जी का दर्शन करने के लिए वहाँ आए थे, तो उन्होंने यशोदा माई जी को कहा कि आपके घर में कोई बेटी हुई है, आपके घर में कोई बेटी हुई है, तो उन्होंने कहा नहीं कोई तो बेटी नहीं हुई है, तो बोले नहीं कोई बेटी तो जरूर, तो उन्होंने भेजा बेटी लाने के लिए, जब घर में बेटी को रख के गई उसको दर्शन करने के लिए, उस समय नारद ऋषि ने उनकी स्तुति की और श्रीमती राधा जी ने उनको अपने सखियों के साथ उनको दर्शन दिया, किशोरी रूप में दर्शन दिया। मैं तो तैयार नहीं था बोलने के लिए, बस वहां पर रावल में इन लोगों ने हरी कथा बोला था, दे हैव एक्सपेक्टेड अबाउट रावल। गोकुल की बातें संक्षेप में श्याम सुंदर जी बोलेंगे, संक्षेप में सब लीलाओं का वर्णन कर गुरवे गौरचंद्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तदभक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम मध्य गुरुपाद पद्मनितला प्रश्नों विष्णुपाद अष्टोत्तर सत्य भक्ति जीवन जनार्दन गोस्वामी महाराज जी के चरण कमलों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम करते हुए उनकी हैत्री कृपा की प्रार्थना करते हैं। तत्पश्चात मध्य शिक्षा गुरुपाद पद्म विष्णुपाद अष्टोत्तर सत्य भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरण कमलों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम करते हुए इनकी हैत्री कृपा की प्रार्थना। उप
उपस्थित पादगण वैष्णव जन मातृजन सभी के चरणों में जत्था जो के प्रणाम करते हुए सबों के कृपा कुछ पद महाराज जी के आदेश हुआ कुछ गोकुल संबंधी लीलाओं के वर्णन के लिए। गोकुल में श्याम सुंदर का जन्म हुआ, इसलिए वहां पर कृष्ण की बाल लीलाओं की अनंत स्थलियां सुशोभित हो रही है। आज उन लीलाओं को धारण करके जो कोई भी व्यक्ति दर्शन के लिए जाते हैं उनको उन लीलाओं को आज भी प्रत्यक्ष रूप में दर्शन देख करके धन कर देते हैं। वैसे गोकुल ब्रजमंडल कोई ऐसा स्थान नहीं जहाँ लीलाएं नहीं हो, लेकिन वहां विशेष रूप से बाल लीलाएं गोकुल के निरारण में खादर कछारण में सरिता सर धारण में ठोर कौन बच्चो है मरकट के मोरन में ग्वालन के बालन में खेल जो नरचो है। गोकुल के किरारण में खादर के छारण में सरिता सर धारण में ठोर कौन बच्चो है मरकट के मोरन में गोधन के ग्वालन में बालन में लालन में खेल जो नरचो है। बंसी बट डारण में करीलन की भारण में सुगपित मझारण में कृष्ण नाम बच्चो है चेतन की कौन कहे गिरी की पसानन में कृष्ण पद चिन्ह प्रेम पद पद गोकुल तो कृष्ण के ही लीलाओं का स्थलिया है जहाँ पर कृष्ण का साक्षात जन्म हुआ। नंदस्तुआत्मजे उत्पन्ने जाता अलादो महामना अभिया विप्राण वेदा ज्ञान स्नातः सुचिर अनंतता। वैसे इस गोकुल की महिमा इसलिए अतिशय अधिक है क्योंकि यहाँ पर कृष्ण की जन्म लीला हुई। अन्य स्थानों में जब भी कृष्ण का प्रादुर्भाव तो हुआ मथुरा या अयोध्या आदि में राम रूप में प्रकट हुए, लेकिन ऐसे जन्म लीला जहाँ पर नाथ छेदन शुद्ध प्रेम का स्वादन व वासन का अन्य जगह पर ऐसा संभव नहीं हुआ। क्योंकि हम देखेंगे जब मथुरा में कृष्ण प्रकट हुए वहां पर भी वर्णन आता निश्चिते तम उद भूते जाय माने जनार्दने देवक्यम देव रूपिण्यम विष्णु सर्व गुहाशय आविराशि यथा प्राचत सिंधु रिव पुष्कर रात्रि के ठीक 12 बजे ऐसा समझे कि 11:59 पर कृष्ण का गोकुल में जन्म हुआ और ठीक है 1 सेकंड बाद ही मथुरा में पादुभूत हुए आविर्भाव हुए। क्योंकि यहाँ पर दो क्रिया का प्रयोग हुआ है निशीथे तम उदूते जाय माने जनार्दने और देवक्यम देव रूपिण्यम विष्णु सर्व गुहाशय आविराशि। अगर कृष्ण का एक जगह पर ही जन्म होता तो प्रकट होता तो एक क्रिया के प्रयोग से काम हो जाता, लेकिन यहाँ सुखदेव जी कहते जाय माने जनार्दन रात्रि के ठीक 11:59 पर कृष्ण का जन्म हुआ जाय माने। कहाँ से हुआ? बोले देवक्यम देव रूपिणी, देव के कहने से यहाँ पर जसोदा जी का ही बोध होता है क्योंकि जसोदा जी का भी एक नाम देव नामनी नंद भारद्वाज जसोदा देव की। तो जसोदा जी के गर्भ से कृष्ण का जन्म हुआ नर्मद और मथुरा में उनका जन्म नर्मद नहीं हुआ वहां आविराज। कृष्ण मथुरा में बालक होकर के नहीं जन्म बल्कि चतुर्भुज रूप होकर के प्रकट हुए। आता तमद भूतम बालकम सुखदेव जी बोले बालक नहीं अद्भुत बालक, क्योंकि बालक तो छोटे होते हैं जन्म के साथ रोते हैं किलकारियां मारते, लेकिन ये तो जन्म के साथ चक्र गदा पद्म लेके प्रकट हुए। तमद भूतम बालकम अम्बुजे छदम चतुर्भुजम संघ गदा युदाजुनम श्री वत्स लक्ष्मण गण सोभि कौस्तुभम पीताम्बरम सांद्र पयोदशोभम। इसलिए गोकुल की वैशिष्ट है अन्य स्थानों से क्योंकि यहाँ पर कृष्ण का जन्म है। नंद बाबा का अपना पुत्र हुआ नंदस्तु आत्मजे उत्पन्न, नंद बाबा किसी को पुत्र को अपना पुत्र मान करके उत्सव नहीं किए। साधारण लोग यही सोचते हैं कि जो मथुरा से वसुदेव नंदन आए उसी के उत्सव नंद बाबा ने किया, ऐसा नहीं। नंदस्तु आत्मजे उत्पन्न उनका स्वयं का पुत्र आत्मा जाए के पुत्र अपना पुत्र कृष्ण को आनंद स्व मनाए। इसलिए गोकुल जो है कृष्ण के जन्म स्थान होने के कारण अन्य स्थानों से इसका अपना वैशिष्ट। यहाँ पर जबकि बाल लीला लेकिन बाल लीला के साथ पौगन और कैसोर लीला भी एक साथ में जोग माया के प्रभाव से संपादित हो जाती है।
कभी कभी कृष्ण पालने में सोए सोए भी जब सख्या दर्शन के लिए आती तो कैसोर लीला के भी प्रकाश करते पद्य वाली आदि वर्णन आते। इसलिए गोकुल को वृंदावन का अंतरंग प्रकोष्ठ कहा गया गोलोक का। सहस्र पद कमलम गोकुला खेम महत्पदम तद करनी कारम तद धाम तद अनंतांश संभवम। इसका मतलब ये मत समझिए गोकुल में केवल बाल लीलाएं हुई या सख लीलाएं हुई, यहाँ पर मधुर लीलाओं का भी समावेश। नहीं तो इसको गोकुल की इतना ब्रह्म संगीता आदि इतनी महिमा नहीं होती। जैसे अन्य स्थान में लीलाएं तो हुई लेकिन यहाँ अनिश्चित रूप से समस्त लीलाओं को अपने आप में संगोपन करके गोकुल की गा दी। गोकुल का अत्यंत वैशिष्ट है जहाँ पर कृष्ण बहुत सुंदर सुंदर आप कई दिनों से दामोदर अष्टक में श्रवण कर रहे हैं, कई बाल लीलाओं का यहाँ पर कृष्ण ने प्रदर्शन किया अपने ब्रजवासियों के लिए। त्रिकस्वर लीला हिरानंद कुंडे स्वकोशम निवजंतम माख्यापयंतम तदीय सीता के सुभक्त नितर्पण पुनः प्रेम स्तकम सदावृति। इन बाल लीलाओं के अंतर्गत जैसे पुतनावध मृदवच्छन ये बड़े सुंदर दो बाल लीलाएं, एक विभत्स है लेकिन उसमें भी कृष्ण ने कितना अपने दयालुता को परिचय दिया। तो मैं थोड़ा उन बाल लीलाओं में कृष्ण ने कैसे पुतना का वध किया उसका कुछ तो शब्दों में कहूं। कंसे न परिता घोरा पुतना बाल घातनी शिशु संचार निकनंदी पूर्व ग्राम प्रजा। पुतना जो पवित्र नहीं है जो बालकों को वध करती है, राष्ट्रीय घोरा है कंस के द्वारा प्रेरिता हो गया है। उसमें परिचित महाराज जब कथा सुने तो उनका थोड़ा सा मन विचलित हो गया कि आप बाल लीलाओं में क्या वर्णन कर रहे हैं। पुतना घोरा राष्ट्रीय कृष्ण को मारने के लिए आ रहे हैं। बोले अब डरो मत क्योंकि पुतना का प्रभाव अपवित्र का राष्ट्रीय का जातु धान्या का प्रभाव वही हो सकता है जहां पर गोविंद के नाम गुण लीलाओं का कीर्तन नहीं हो। यहाँ तो यशोदा माता और ब्रज गोपांगनाएं 24 घंटे कृष्ण की गोविंद के लीलाओं में डूबी रहती है। खुद गायती नाम अरविंद रोचनम ब्रजंगनानम दिलीस्वरध्वनि तदनश्च निर्मंथन सप्त मिश्रित और निरसत्य जे न दिशा अमंगल। यहाँ पर कोई अमंगल प्रवेश कर सकता है जहाँ पर खुद गायती उस स्वर से गोविंद के नाम गुण लीलाओं का कीर्तन हो रहा है। जानी जानी है गीतानी तद बाद चरितानी च दही निर्मंथने काले स्मरंती तान्य गाय। इसलिए न जत्र श्रवणादीनि रचुस घना घनसुस्व कर्म तत्रैव क्रियते विक्रम जात्य धान्य। सुखदेव जी बोले परिचित तुम शांति से कथा को सुनो। इसमें कृष्ण के भक्त वात्सल्य कृष्ण के करुणा का प्रकाश हो रहा है जहाँ पर पूतना जैसे राष्ट्रीय को भी धात्विक गति प्रदान करे जिसके लिए उद्धव को कहना पड़ा कम वा दया शरणम रे। इस लीला ने कृष्ण के करुणा को बहुत ऊपर उछाल दिया, जगत को दिखाया कि ऐसे प्रभु को छोड़कर तो किसका भजन करे। इसलिए सर्वन कर पूतना आती है सभी जानते हैं माया के प्रभाव से क्योंकि बड़ी माया आई थी आकाश और बकाश के बहन अपने को बड़े सुंदर रूप में सजा ली। ऐसे लग रही माने स्वयं लक्ष्मी ही आज ब्रज में प्रविष्ट हो गई। यशोदा माता ने पुतना को देखा, देखकर कुछ समझ नहीं पाई, जो माया के द्वारा वो भी विमोहित हो गई और उन्होंने कहा कि अरे सखी तुम कहाँ से आई है, बड़े अहो भाग्य की मेरे पास आई है, मैं घर के काजन को देख लूं तो मेरे लाला को संभाल लो जरा ध्यान दो। ऐसे बोल के पाटने में कृष्ण को रख के वो तो चली गई अंदर कुछ देखने आराम कर विश्राम करने लगे। और इधर पुतना ने कृष्ण को उठाया, कृष्ण ने पुतना को देखा प्रथम बार देख करके थोड़ा सा विचलित हुए। जब जब भी मैं आता हूँ जब राम रूप में आता सबसे पहले तारका मेरे सामने आ गई और अब इस रूप में पुतना आ गई, मैं क्या करूं, आ तो गई है जिस किसी प्रकार से भी आई है लेकिन वेश तो माता का बनाया है और जब मेरे पास आई तो मैं इसको छोड़ तो सकता नहीं हूं लेकिन इसे भेजूंगा। अर्थात उस स्थान उस गति को ध्यान करते हुए आंखों को बंद कर पुतना ने समझा नहीं कृष्ण को ऐसे देखा जैसे कोई राग का ढेर में एक अंगार छुपा हो लेकिन उसको राग समझ के जैसे कोई हाथ डालते और जल मरे इस तरह से।
अस्तन को पान कराने लगे। अस्तन में काल कूट बीस, पहले तो प्रभु धीरे धीरे उनके स्तन को चूसने लगे, कुछ नहीं था वहां, लेकिन बाद में उनको रोष हुआ। रोष सब असमम की बात, मैया के स्तन में मुंह मारता तो कितना दूध निकलता था, ऐसे मानो झील समुद्र प्रकट हो जाता। अब उतना कस्तन से कुछ नहीं, रोष उनको हुआ, और जब जोर से उनका स्तन को चूसने लगे तो उनके प्राण भी निकलने लगे, खींचने लगे, उतना चिल्लाने लगे, सा मुंच मुंचाली प्रभासनी निष्प्रिय माना अखिल जीव मर्मणि विवित्र नेत्रे चलो गुजर मुहूर्त प्रश्न गात्र छिपति गुरु। छोड़ दे मुझे छोड़ दो। सामुन चमुन श्याम सुंदर मुस्कुरा रहे, मैया ये तो वेद विरुद्ध बात हो जाएगा, क्योंकि पहली बात है मैं किसी को सहज रूप में पकड़ता नहीं हूं, और पकड़ता हूं तो फिर छोड़ता नहीं हूं। अगर मैं छोड़ दिया तो हमारे जो वेद का जो वचन है, गीता का जो वचन है, सर्वधर्मान परित्यज्य, तुम सब कुछ छोड़ छाड़ के जैसे भी मेरे पास आए, मैं इस चीज को नहीं देखता कि कौन कैसे आया। मैं प्रथम चीज आना चाहिए, तस्मात के ना भी उपाय न मना कृष्ण निवेश काम क्रोधन भयं सनेह मैकम शरीर देवच। तो तुम किसी भी प्रकार से मेरे पास आई, उसने मैं छोड़ नहीं सका। सा मुंच मुंचा लो चिल्लाती रही, लेकिन प्रभु ने उनके प्राण को खींच लिए, और जब प्राण को खींचने लगे तो कितना घबराई, कौन वहां बचाए। मथुरा को दौड़ी कि अगर मैं राजसभा में चली गई तो हम मुस्टिक चानू सल तोसल और बड़े बड़े जो असुर हैं वो मेरी रक्षा कर लेंगे, आगासुर बकासुर बचा लेंगे। जैसे पुतना कृष्ण को लेकर मथुरा को दौड़ती है, कृष्ण बीच रास्ते में कुछ दूर बढ़ते बढ़ते उनके प्राण को खींचे, मानो कृष्ण ही बतला रहे कि मैं मथुरा में इस रूप से नहीं जाता। मथुरा तो और दूसरा जाता है वसुदेव नंदन, नंद नंदन जो है, जो बाल कृष्ण जो है वो वृंदावनम परित्यज्य पाद एकम नगर से, और तुम मुझे इस रूप में मथुरा ले जाते हो, ये भी वेद भी होते एकदम उतना को प्राण खींचे और धराम से गिरी। वहीं कंस का पास में बगीचे गिरते के साथ अपने पार्थिव रूप में आई, और पूरे शरीर से कंस का संपूर्ण बगीचा चूर्ण बिचूर्ण हो। पुतना के कान तो कई लोग बोलते हैं कि अलीगढ़ हाथ तक उनके कान हाथ पैर बिखर गए, इतने लंबे चौड़े विशाल शरीर ऐसे लगा जैसे मानो हिमालय की चोटी हो। उसके ऊपर श्याम सुंदर स्तन पर किलकारियां मार रहे थे, ब्रजवासी लोग दौड़े। जसोदा माता ने जब देखा कि मेरे लाला को कोई रास्ते उठा ले गई, वो तो और देख नहीं पाई, बोल भी नहीं पाई, मूर्छित होकर गिर पड़े। बाकी ब्रजवासी लोग दौड़े जैसे तैसे, मारो पकड़ो, तब तक पुतना मर चुकी थी। मरे शरीर पर ब्रजवासियों ने 50-60-100 डंडे लगाए, कहां से आ गई आफत क्या है। जैसे तैसे उसके हृदय पर चढ़े, कृष्ण को उतारे, और वो तो बाद में किए, काट के अलग अलग चिताएं बनाए और उनको और मैया के गोद में जैसे कन्हैया को दिए, कन्हैया ने कृष्ण को, मैया ने कृष्ण को लेके जैसे कुरड़ी पक्षी विलाप करते रोने लगी, आंखों से गंगा जमुना की धारा बहने लगी, और गोविंद की पवित्र पवित्र नामों को लेके, हे दामोदर तुम हमारे लाला के पेट की रक्षा कर, हे मधुसूदन तुम उनके वक्षस्थल की रक्षा कर, हे विष्णु उनके चरणों की रक्षा कर, ऐसे उन्हीं के नामों से गाय के मूत्र और गोबर से और उनके पूछ से उनकी पाड़ा उठा। श्याम सुंदर मुस्कुरा आ रहे, मन में सोचते हैं कि मैं अपनी रक्षा स्वयं नहीं करता, जो काम मैं स्वयं नहीं कर सकता वो काम मेरा नाम करता, मेरे नाम की महिमा जो है माता ने जगत से प्रकाशित कर दी। श्री कृष्ण गोविंद हरे उनका उनके अनंत नामों से उनको मंगल करे, स्वस्थ वाचन करे। पुतना के विशाल शरीर को ब्रजवासियों ने तुरंत अलग अलग विभागों में करके चिता लगा, एक साथ जलाना बड़ा मुश्किल। इधर नंद बाबा मथुरा को आए हैं, वहां पर वसुदेव जी को भी उस पाद का कुछ शंका हुआ, जल्दी जल्दी बोले बाबा आप शीघ्र ब्रज में जाइए, मुझे तो भय लगता है, मेरा लाला भी वहां पर आपके पुत्र रूप में निवास करता है। वसुदेव जी ने ये नहीं बोले कि मेरा पुत्र कृष्ण, उन्होंने ही बोला भ्रातर मम सुता कहकिन मात्रा सह भवत ब्रजे तातम भवंतम मन मानो भवत ध्याम उपलालितम। मेरा पुत्र दाऊद जी बलराम अपने माता रोहिणी के साथ, भैया मैं तो केवल नाम का पिता हूं,
केवल जन्म देने से पिता नहीं हुआ जाता, जो बालकों का पालन पोषण करते देखभाल करते वास्तव में ही पिता। वास्तव में वो लाला मेरे को पिता नहीं समझते, उनको पता भी नहीं कि मैं उनका पिता, तो आपको ही अपना तात पिता मान। आप जल्दी से जाइए, मुझे तो गोकुल में उत्पात की शंका हो, क्योंकि मीटिंग की बात वसुदेव जी को पता था, अब पूछना वहां जा रही है सभी जानते। इधर ब्रजवासियों ने पुतनक चिताओं को जलाया, उससे बहुत सारे धुआं उठी। परीक्षित महाराज सोच में पड़ गए, उन धुआओं का दुर्गंध से तो पूरा ब्रज ही विचलित हो उठा होगा। सुखदेव जी बोले, नहीं राजन, जिनके स्तन को स्वयं श्याम सुंदर ने पान किया हो, उस पुतना के शरीर में क्या अमंगल रह सकता है। जो समस्त अमंगलों को हरण करने वाले, जिनके नाम में से शक्ति मधुर मधुर मेतन मंगलन मंगलानम सकल निगम परि सत्फलम चित स्वरूपम सकिर रपि परिगीतम सरदया हेलया वा भृगुर वरनर मात्रम तारे कृष्णना। इसलिए इनके सुगंध, इस धुएं में कोई सुगंध दुर्गंध की आशंका मत करो, ये तो ऐसे लग रहा था मानो अग्नि के समान को सुगंध ही दिखा। परीक्षित गदगद हो गए, सुगंध जुड़े राजन ये भगवान की दयालुता देखो। पूतना की अगर विचार किया जाए इस बारे में तो क्या था, पूतना मतलब कोई अच्छा नाम है, पूतना लोक बालग्नि राक्षसी रुधिर आसन, ये पूतना है, पवित्र नहीं है, क्रिया कोई अच्छी नहीं, कोई सेवा नहीं की भगवान के लिए, कोई अच्छा सेवा संस्कार भी नहीं, बच्चों को मारती बालग्नि, जाति अच्छी नहीं राक्षसी, भोजन कोई अभिषेक कोई अच्छा भगवान का नैवेद्य नहीं पाती थी, बल्कि बालकों का रक्त पान कर, रुधिर आसन भगवान के लिए कोई अच्छी सेवा, बोले सेवा क्या, उनको मारने के लिए स्तन में मुंह में स्तन दान, अच्छे ज्ञान से आपकी सदगति और उनको सदगति प्राप्त हो, धातु चुतान गति प्राप्त हुई। अगर ऐसे भगवान को किम पुनः श्रद्धया भक्त या कृष्णाय परमात्मा, यदि ऐसे प्रभु को श्रद्धा प्रेम से भक्ति से भजन करे तो उनको भगवान क्या नहीं। यहां कैमुत न्याय का प्रयोग कर कि ऐसे पूतना जैसे को जब प्रभु ऐसे धात्री गति ऐसे उच्च स्थान दिए तो साधारण जीव क्यों नहीं भगवान का भजन करते, अर्थात इनको करने से प्रभु अपने आप को देते। ब्रह्मा जी का आश्चर्य हुआ कि ऐसे ऐसे राशियों को जब ऐसे उदार हृदय से दान करते हैं तो किम गावों नु मातर, इन गायों को माताओं को विशेष करके ब्रज गोकम गावनाओं का क्या देंगे, वहां पर तो श्याम सुंदर विनी हो जाते हैं। इनका जो प्रेम इनका जो रस है कृष्ण को माधुरी को जितना ऊपर ले गया उनकी कोई तुलना नहीं। एक बात मैं कह के वचन को विश्राम दूंगा, तत्वता कृष्ण परम तत्व है जिनका समान कोई तुलना नहीं। बहुत शास्त्र में कहा गया सिर्फ रजनीश इत्यादि, लेकिन उसको यशोदा माँ केवल अपना पुत्र मान करके उनको स्तन पिलाती है, उनका मंगल कामना करती है, उनका झाड़ा उतारती है। प्रजा उपनिषद भेद शांत जोगे से सात्वते उपगीय मान महत्तम हरि सब मंडित आत्मा, यहाँ पर रस की प्रकाश है, कृष्ण परम तत्व है लेकिन तत्व होने पर भी ये रस के ऊपर सवार नहीं होते, रस तत्व के ऊपर विराजता है। तत्व यहाँ घोड़े के समान, घोड़ा चाहे कितना कीमती हो भगवान हो अच्छा हो लेकिन घोड़े की प्रशंसा नहीं होती, जो घोड़े के ऊपर चढ़ता है उसकी वैशिष्टा होता है। ऐसे परम तत्व को करे जो रस स्वरूप जो ब्रजवासी के भाव जो है उनके ऊपर सवार होता है और ये भाव के अनुसार जैसे भगवान को चाहते हैं ऐसे करा लेते हैं नचा लेते हैं, चाहे वो कितना ही बड़ा शेष है महेश गणेश दिनेश सुरेश चाहे निरंतर भावे चाहे अनादि अनंत अखंड अछेद अभेद सुभेद बतावे, नारद से पुनि व्यास रटे पति हारे तयो पुनि पारण पावे और ताही अहिर की छो हरिया छछिया कर छाछे नाच। इन बाल लीलाओं से ही दिखला रहे हैं कैसे प्रभु के चरणों का शरण जरूर लीजिए, इतने दयालु हैं कि अपने आप को दे देते, अपने सर्वस्व दे देते हैं, उनके सब प्रकार की सेवा करते हैं। जैसे महाराज सुन ही रहे हैं कैसे उनके अनंत सेवाएं हैं, महाराज का आदेश यहीं पर है, कहने के तो बहुत ही कोई अंत नहीं, क्योंकि जब इंजन गर्म होता है तभी फिर कुछ निकलता है, लेकिन तब तक वंचा कल्प जरूर बहुत सी लाए, एक लीला में ही तुमने पूरा समय ली और बाकी सब रह गई।
छंदस्य ज्ञानांजन शलाकाय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. So Shiva Shyam Sundar Prabhu spoke very nicely about his pastime of Putana. So Putana, she actually was a demoness, and she came to Braj. She came to actually Gokul in order to kill Krishna. She had no love and affection for Krishna, but she came in order to kill Krishna, inspired by Kamsa. And she approached there, and she took Krishna in the lap, and Krishna saw that she is acting like a mother, but she has no milk in her breast. So therefore, Krishna very angrily began to suck her breast, and there was no milk there. So therefore, Krishna sucked off her life. So that time she thought that she will run to Mathura, because in Mathura there is actually many demons like Shal, Toshal, Chandu, Mushtik, and Agasur, Bakasur. All these demons will help her. So therefore she was flying towards Mathura. But Krishna is Brajanandan Shyamasundar Krishna, Vrindavanam Parityajasa Padam Ekam Na Gacchati. So Sri Krishna, he never leaves Vrindavan or Gokul, and he never goes to Mathura, Brajanandan Shyamasundar Krishna. So therefore Krishna finished off her life right here, in a little away from Gokul. So she expanded her body very much, and Shiva Shyamasundar Prabhu was telling very nicely that how it has been said that her hands were so large that they went up to Hathras in Uttar Pradesh, and also Aligarh and so many places. So she had a huge body, she manifested a demonic body. But one doubt may come that she manifested such a big body. So later on the Brajavasis, they cut her body into many pieces in order to cremate her, so that she will not come back to life again. So doubt may come that her body must have emanated a very foul smell while burning, because generally the smell of burning flesh is very foul. But the doubt has been resolved by Shri Shukadeva Goswami. He says that Shri Krishna is Mangala, Mangala, Mangalana. He is most auspicious of all auspicious. So as soon as Krishna touched the body of Putana, Shri Krishna being antiseptic and apoplectic, Putana's body became fully fragrant. And very great fragrance began to emanate from her body when her body was burned. And Nanda Maharaj actually was told by Vasudeva that, see, our son, my son is Balaram from Rohini, and it seems that you have to look after him, because so many demons inspired by Kausa will actually try to attack Braj, and they may try to harm Krishna and Balaram. So therefore my son Balaram is there, and indirectly indicated that Krishna is your son. So actually Nanda Atmaja, so he is Atmaja, he is the son of Nanda Maharaj. So therefore Nanda Maharaj rushed there, and he saw that Putana was dead. So Krishna was brought down from the hillock like breast of Putana, and he was brought to safety. And then they protected Krishna by his own names. So here Shiva Shyamasundar Prabhu was making a very good point that Shri Krishna is the supreme personality of Godhead, but Harise Bada Harika Naam Antame Nikla Paranam, that by chanting the names of Krishna, his different limbs were anointed and protected with the hillock of black cow's cow dung and cow urine. So this is a very sweet pastime covered here, quoting many, many beautiful verses from Srimad Bhagavatam. आप सब लोगों ने सुना कि जसोदा मैया कृष्ण को आग के पुतली के भांति रक्षा करती हैं सब समय. श्याम चाचू ने बताया जब पुतना आई, माँ जसोदा ने कहा, वो सखी बहुत अच्छी बात है, तू आई है, मैं लाला को देखभाल कर ले, मैं तो घर के काम करती हूँ. काम तो चले गए, जाकर विश्राम करने लगी. ये कहाँ तक, ये मुझे समझ में नहीं आता है. ये जसोदा माँ दूसरे किसी को देख करके घर में काम में जाएगी आके विश्राम हुआ. ऐसा तो नहीं सुना जाता और संभव भी नहीं. तब वो आई, इतनी सुंदरी थी, माता का वेश बनाया था,
इसलिए मुक्त हो गए। रोहिणी और माँ यशोदा कुछ बोल भी नहीं सकी, सोचे कि शायद यही उसकी मर्या है न क्या। इतनी सुंदर देवी आई और इतने में छठ कुटना ने पार्षद भाव निकलाते हुए और कृष्ण पूछता वो कुछ नहीं कर सकती, सब ये तभी तो पिला रही और बस इतने में घटना। कृष्ण की 2.5 वर्ष पौने 3 वर्ष तक गोकुल के लीलाएं हुई। वृंदावन में कभी भी कोई अशुभ नहीं प्रवेश कर सकता, किंतु देखते हैं उतना भी आए। अबरासुर बकासुर इत्यादि कितने भी राक्षस हैं, कारण क्या है? ब्रजवासियों का विशेष के नंद और यशोदा जी का प्रेम को रिन्यूअल करने के लिए, उनका प्रेम शिथिल नहीं हो जाए, इसलिए जोगमाया ने इन असुरों को ब्रज में लाया, नहीं तो वो कभी नहीं आ सकते। जैसे हम पुत्र को प्यार कर रहे हैं उतना आई कृष्ण के प्राण मानो समाप्त ही हो गए थे, उतना से बच करके जब कृष्ण आए तो उनका प्रेम इतना बढ़ गया कि अब लाला को दूर नहीं रखूंगा। फिर कुछ और कुछ बीच में शिथिल हो गया, 2-4 महीने में चुनाव आया और लेकर के आकाश में उड़ गया। कृष्ण खेल खेल में ही उसकी गर्दन पकड़ी और वो मर गया तो कृष्ण क्या करे। जब नीचे आया लोगों ने देखा असुर मरा पड़ा है, यशोदा मैया का ब्रजवासियों का प्रेम और जो कुछ शिथिल हो रहा था, इस तरह से असुर लोग आकर के इनके प्रेम को पुनः एकदम और उत्साहित कर देते। दूसरी बात, भागवत में बहुत जगह देवकी नंदन है। यशोदा जी के 2 नाम थे, एक यशोदा और दूसरा देवकी, और देवकी नाम होने से ही वसुदेव जी की पत्नी देवकी से इनका सख्य भाव, इसलिए जहां भी देवकी नंदन आया है उसको यशोदा नंदन भी समझो। कृष्ण देवकी के पुत्र नहीं है, आविर्भूत हुए हैं क्यों, इसलिए पार्षद रस आस्वादन नहीं कर सके, उनको स्तन भी नहीं पिला सके, और माँ यशोदा जी पार्षद्य को पूरे रूप से नंद बाबा ने ब्रजवासियों ने आस्वादन किया, इसलिए सब समय समझना चाहिए कि ये नंद नंदन ही है। 2.5 वर्ष में कृष्ण क्या क्या लीलाएं किए होंगे, चुपचाप बैठे थे नहीं। गोपियां कभी आती लाल लड़ाती, कृष्ण और बलदेव में कुश्ती लगा देती, देखे कौन जीतता है। कभी आती जो लड्डू देंगे वो ले आओ, पीढ़ी पीढ़ी नहीं उठा पा रहे, नंद जी की जूती लाओ, कभी कुछ कभी कुछ कभी। अब घर के बाहर चौपट से बाहर जाने लगे, खेलने लगे, कभी सांड की सिंह पकड़ लेते, कभी सांप पकड़ लेते, कभी कुछ इस तरह की लीलाएं करते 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 हाँ, कभी कुत्तों के बड़े बड़े कुत्ते और बुक में हाथ लगा देते, इस तरह से अद्भुत, कभी तलवार पकड़।